नाज़रीन, एक मशहूर मकूला है कि मेहनत इतनी खामोशी से करें कि कामयाबी आपकी धूम मचा दे। यह मकूला मुकम्मल तौर पर पूरा उतरता है पाकिस्तान के साबिक कप्तान सरफराज अहमद पर। सरफराज अहमद, जिन्होंने पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान होने वाली 2 टेस्ट मैचों की सीरीज में एक मौका मिलने पर अपनी सलाहियतों को यूं सामने लेकर आए कि देखने वाले और स्पेशली नाकदीन जो उन पर तनकीद करते थे, वो ये कहने पर मजबूर हो गए कि वाकई में सरफराज अहमद को 4 साल तक बेंच पर बिठाए रखना एक यकीनी तौर पर ज्यादती थी। सरफराज अहमद, जो पाकिस्तान टीम को चैंपियंस ट्रॉफी जिताने वाले कप्तान हैं, इसके अलावा उन्होंने वर्ल्ड कप 2019 में भी बहुत उम्दा परफॉर्मेंस दी और अपनी टीम को एक अच्छे मौके पर ले जाकर पाकिस्तान की मजबूत पोजीशन पर लाकर खड़ा कर दिया। लेकिन बदकिस्मती से पॉइंट्स की वजह से पाकिस्तान सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई नहीं कर सका। लेकिन सरफराज अहमद उसके बाद टीम से इन और आउट होते रहे, उनको टेस्ट क्रिकेट में मौका नहीं दिया गया और ख़ास तौर पर उन पर तनकीद ये की गई कि वो टेस्ट क्रिकेट में मुकम्मल बैट्समैन नहीं है, उनकी तकनीक जो है वो बैट्समैनों वाली नहीं है और उनके ऊपर फोकियत दी गई मोहम्मद रिजवान को। लेकिन मोहम्मद रिजवान थोड़ा सा आउट ऑफ फॉर्म हुए तो सरफराज को मौका मिला टीम में वापस आने का और वो टीम में इस शानदार तरीके से वापस आए कि उन्होंने सबको हैरान कर दिया। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान होने वाली टेस्ट मैच सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच जो नेशनल स्टेडियम कराची में जारी था, 5वें रोज का खेल उस वक्त दिलचस्प हुआ जब पाकिस्तान के 80 स्कोर पर 5 खिलाड़ी आउट हो गए और पाकिस्तान के लिए ये मैच बचाना यकीननी तौर पर नामुमकिन हो गया। लेकिन इस मौके पर पाकिस्तान के साबिक कप्तान और तनकीद की जद में रहने वाले सरफराज अहमद विकेट पर आए और उन्होंने आकर नए बैट्समैन सऊद शकील के साथ पाकिस्तान की फतह की बुनियाद रखी। 123 रन की पार्टनरशिप के बाद सऊद शकील आउट हुए तो सरफराज अहमद ने 80 रन की पार्टनरशिप आगा सलमान के साथ की। आगा सलमान के आउट होने के बाद हसन अली के साथ पाकिस्तान की फतह की तरफ गामजन रहे। लेकिन सरफराज अहमद एक बड़ी बारी खेलने के बाद 118 रन पर आउट हो गए। 118 रन की ये बारी और चौथी इनिंग्स में इतनी फाइटिंग इनिंग्स सरफराज अहमद के कैरियर की शायद ये शानदार इनिंग्स हो। और खुद सरफराज अहमद ने यह कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि उन्होंने गो के टेस्ट क्रिकेट में 4 सेंचुरियां बना रखी है, लेकिन ये सेंचुरी उनको हमेशा याद रहेगी क्योंकि इस सेंचुरी ने ना सिर्फ पाकिस्तान को मैच में बचाने का अहम किरदार अदा किया बल्कि पाकिस्तान को सीरीज हारने से भी बचाया। और उसके बाद सरफराज अहमद को ना सिर्फ दूसरे टेस्ट मैच में मैन ऑफ द मैच करार दिया गया बल्कि वो मैन ऑफ द सीरीज भी करार पाए। सरफराज अहमद की तरफ से 118 रन की बारी के अलावा वो पूरी सीरीज में 4 इनिंग्स में यानी कि 2 टेस्ट मैच खेल के 4 इनिंग्स में 337 रन बनाए उन्होंने। और ये किसी भी पाकिस्तान के विकेट कीपर बैट्समैन की एक सीरीज में सबसे ज्यादा रन है और पूरी दुनिया में किसी भी विकेट कीपर के एक टेस्ट सीरीज में ये दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा रन है। इससे पहले एंडी फ्लावर ने 3 मैचेस में 540 रन बनाए रखे हैं। इसके अलावा सरफराज अहमद, जिनके ऊपर ये तनकीद की जाती थी कि वो विकेटों के पीछे अच्छे विकेट कीपर नहीं है और वो विकेटों के पीछे सरफराज अहमद मोहम्मद रिजवान से ज़्यादा शार्प नहीं है, लेकिन सरफराज अहमद ने विकेटों के पीछे भी शिकार किए, उन्होंने स्टंप भी किए, 5 कैचेस भी लिए। इसके अलावा सरफराज अहमद के ऊपर सबसे ज़्यादा सवाल उनकी फिटनेस का लगाया जा रहा था क्योंकि वो 35 साल के हो चुके हैं। लेकिन सरफराज अहमद ने अपनी फिटनेस दिखाते हुए चारों इनिंग्स में 50+ स्कोर किए और पाकिस्तान को बरकरफ्तार स्कोर भी करके दिए। इसके अलावा अगर हम सरफराज अहमद की ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें तो सरफराज अहमद की ओवरऑल परफॉर्मेंस में कोई भी ऐसा शॉट नहीं है जिसको हम सरफराज अहमद की कमजोरी कह सकते हैं। 2 दफ़ा वो बदकिस्मती से एज लगने से आउट हुए जबकि 2 दफ़ा वो अच्छी गेंद पड़ने से आउट हुए। लेकिन इस तमाम सिनेरियो में सरफराज अहमद ने क्यूई बॉलर्स को थका कर रख दिया और वो 4 इनिंग्स में 83 रन की औसत के साथ पाकिस्तान के सबसे कामयाब बल्लेबाज रहे। और सरफराज अहमद ने पिछले 4 सालों में मौका ना मिलने पर अपने नाकदीन को ये बता दिया कि अगर इंसान मेहनत करे तो वो कुछ भी कर सकता है। देखते रहिए न्यूज़ की।